हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल करंट मूड। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमने लास्ट वीडियो में कवर किया था ऊटी से बेंगलोर से ऊटी का जो रोड ट्रिप है वो उसी सेम डे शाम को हम पहुंचे हैं कुन्नूर। तो अब आज मैं आपको दिखाने वाली सैर कराने वाली हूं कुन्नूर की। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हम कुन्नूर पहुंच चुके हैं और इस टाइम हम जा रहे हैं डॉल्फिन पॉइंट पर। और कुन्नूर हम आए हैं बाय बस, बिकॉज़ ज़्यादातर लोग कुन्नूर आते हैं टॉय ट्रेन से, बट जो हमें ट्रेन की टिकट है वो नहीं मिल पाई है। तो इसलिए आते वक्त जो हमने है बस से हम कुन्नूर आए हैं और जाते वक्त हम जाएंगे टॉय ट्रेन से। तो हमने एक्चुअली प्री बुकिंग कर लिया था, बट जो हमारी टिकट थी वो वेटिंग में थी। बट जो कुन्नूर से ऊटी जाने की टिकट है वो हमारी कंफर्म हो गई थी, बट ऊटी से कुन्नूर आने की जो टिकट थी वो हमारी वेटिंग में ही थी, वो हमारी कंफर्म नहीं हो पाई थी। तो इसीलिए हमने फिक्स किया कि हम बस से जाते हैं और ट्रेन से हम वापस जाएंगे। तो इस टाइम आप देख पा रहे हैं जो डॉल्फिन पॉइंट जाने का जो जो बीच में जो हिल एरिया आता है वो, और हम अब डॉल्फिन पॉइंट पर पहुंच चुके हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कितना अच्छा व्यू दिखाई दे रहा है, इतनी ग्रीनरी है ऊटी में, कुन्नूर में। और इस टाइम पे जो वेदर था, क्योंकि हम जुलाई में गए थे तो जुलाई में मॉनसून वेदर आ जाता है, तो जो वेदर था वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। हमें धूप देखने को मिली ही नहीं थी, बट जो व्यू है वो काफ़ी अच्छा है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हम अभी डॉल्फिन पॉइंट पर ही खड़े हैं। तो फ्रेंड्स, ये था डॉल्फिन पॉइंट और अब हम जा रहे हैं वापस रेलवे स्टेशन, बिकॉज जैसा कि मैंने आपको बताया, हमारी जो कुन्नूर से ऊटी जाने की जो है हमारी वो जो है टॉय ट्रेन, हमने जो टिकट बुक किया है वो है, और उसका लास्ट टाइमिंग है 4 PM। तो हम यहाँ से कुछ 3 सवा 3 बजे हम डॉल्फिन पॉइंट से वापस चल पड़े थे, और क्योंकि वहाँ तक जाने में भी टाइम लगता है इसीलिए हम और कोई भी जगह एक्सप्लोर नहीं कर पाए हैं। लेकिन अगर आप कुन्नूर आ रहे हैं तो आप मेक श्योर कीजिएगा कि आप सुबह 10 ही 11 बजे कुन्नूर आ जाएं, और शाम को 4 या 5 बजे आप वापस जा सकते हैं। और बीच में जो ये टी की जो यहाँ पर खेती होती है, या फिर जो भी टी उगाई जाती है, वो इतना अच्छा दिखाई देता है, ग्रीन ग्रीन। और यहाँ पर हम आ चुके हैं रेलवे स्टेशन, और ये हमारे जस्ट आने के 5 मिनट बाद ही जो हमारी ट्रेन है वो स्टेशन पर आ गई थी, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और मैं आपको ज़रूर रेकमेंड करूँगी कि आप ऊटी से कुन्नूर या कुन्नूर से ऊटी जाते वक्त एक बार ट्रेन का जो सफ़र है वो ज़रूर कीजिएगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ट्रेन में बैठने के बाद भी हमने जो बीच में अच्छे अच्छे व्यू और सीनरी जो आती हैं हमने उनको कैप्चर किया है। काफ़ी अच्छा व्यू दिखाई देता है, बीच में छोटे छोटे ब्रिज आते हैं और जो टनल्स है वो भी आती हैं, तो काफ़ी अच्छा लगता है। एक बार आप जो ट्रेन का सफ़र है वहाँ जाएं तो आप ज़रूर कीजिए। अगर आप ज़्यादातर होता है कि जो टॉय ट्रेन की जो टिकट होती हैं वो प्री बुक्ड हो चुकी होती हैं, जल्दी से नहीं मिलती हैं, वेटिंग में ही रहती हैं, तो आप ऐसा कीजिएगा कि जाते वक्त आप बस का सफ़र कर सकते हैं, और वहाँ से आते वक्त आपको ईज़िली टॉय ट्रेन से टिकट मिल जाएगा। तो आप आते वक्त मतलब कि ट्रेन का सफ़र कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि आपका जो बस का सफ़र है वो भी हो जाएगा कि बीच में हिल एरिया कैसा दिखाई देता है, जो ट्रेन आते वक्त जो जाते वक्त ट्रेन का सफ़र है उससे भी आपका सफ़र हो जाएगा, तो आपको उससे भी पता चल जाएगा कि कैसा दिखाई देता है। तो आप एक टाइम पे दोनों चीज़ों का मज़ा उठा सकते हैं। तो मैं तो ज़रूर रेकमेंड करूँगी कि आप इस तरीके से करें। और वहाँ जाने के बाद आप कोई भी बस स्टैंड से या रेलवे स्टेशन से जैसे भी आप जा रहे हैं, तो वहाँ से आप कोई भी अपना पर्सनल व्हीकल कर जो भी जगह है वहाँ पर आप सारी एक्सप्लोर कर सकते हैं। आई थिंक कुन्नूर में 4 से 5 जगह हैं एक्सप्लोर करने की, लेकिन हमारे पास टाइम नहीं था, इसलिए हम सिर्फ डॉल्फिन पॉइंट पर ही जा सके थे, क्योंकि हम 2 बजे पहुँचे थे। हमने 12 बजे चेक इन किया था, उसके बाद 1 बजे होटल से निकलने के बाद हमें 2 बजे बस 12:30 बजे हम होटल से निकलने के बाद 1 बजे हमें बस मिला था। 1 घंटा ऊटी से कुन्नूर का लग जाता है बस में।
और उसके बाद हम 2 बजे कुन्नूर आकर पहुँचे थे, तो इस और 4 बजे की हमारी वापस ऊटी के लिए ट्रेन था कुन्नूर से, तो इसलिए हम ज़्यादा टाइम वहाँ पर स्पेंड नहीं कर पाए। बट आप मेक श्योर कीजिएगा आप सुबह आएँ और अच्छे से पूरा एक दिन स्पेंड करें कुन्नूर में और फिर वापस जाएँ। तो कुन्नूर भी काफ़ी अच्छी जगह है देखने के लिए। तो अब जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये सारी चीज़ें हैं हमने ट्रेन में बैठने के बाद ही कैप्चर की हैं। एक्चुअली जो टॉय ट्रेन है वो काफ़ी स्लो चलती है, तो वो बस से भी ज़्यादा टाइम ले लेती है जाने के लिए। हमें 1.5 से पौने 2 घंटे ऊटी तक पहुंचने के लिए लग गया था। तो देखिए आप कितना सुंदर दिखाई देता है ये। यहाँ पर ये सारे जितने भी खेती है, जो भी आप कुछ कह सके, मतलब कि टी यहाँ पर उगाई जाती है काफ़ी मात्रा में। और मैं ज़रूर रेकमेंड करूँगी कि आप यहाँ पे जो टी है वो ज़रूर ट्राई करें। लाइक मसाला टी, ग्रीन टी, मतलब कि बहुत सारे फ्लेवर जो हैं आपको चाय में यहाँ पर मिलेंगे। अगर आप चाय लवर हैं तो आपके लिए तो सबसे ज़्यादा अच्छा है, और नहीं भी हैं तो एक बार ज़रूर जाकर ओरिजिनल जो चाय होती है उसका, मतलब कि जो चाय पत्ती है उसका आप ज़रूर मज़ा लीजिएगा वहाँ पर जाकर। और यहाँ पर ट्रेन से ही हमने एक जो ये लेक है बीच में, बोटिंग लेक, जिसे हम शायद बोटिंग लेक ही थी, वो भी हमने इस पर कैप्चर की थी। बट हम बोट लेक पर नहीं जा पाए थे, जैसा कि मैंने आपको बताया हमारे पास टाइम नहीं था जाने के लिए। और ये हम ऊटी पहुंच चुके हैं। ये है रेलवे स्टेशन का पे जो हेरिटेज आई थिंक म्यूज़ियम है, जहाँ पर मतलब कि बहुत साल पहले जो पुरानी जो चीज़ें हैं, मतलब कि फ़र्स्ट ट्रेन कब चली थी, कैसे चली थी, वो काफ़ी चीज़ें हैं जो पुरानी पुरानी चीज़ों के बारे में यहाँ पर आपको बताया गया है। टाइपराइटर के बारे में बताया गया है। तो काफ़ी चीज़ें हैं जो काफ़ी हिस्टोरिकल चीज़ें हैं हमारी लाइफ की, जो हमें नहीं पता है कि पुराने टाइम में चीज़ें कैसी होती थी, कैसे बनाई जाती थी, क्या होता था। तो यहाँ पर काफ़ी चीज़ें बताई हुई हैं। तो छोटा सा ही है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, और रेलवे स्टेशन पर ही है, तो आप इजीली एक्सप्लोर इसे भी कर सकते हैं। आपको कहीं भी इधर उधर नहीं जाना पड़ेगा, जस्ट बिल्कुल रेलवे स्टेशन के अंदर ही बना हुआ है ये छोटा सा म्यूज़ियम। वो टॉय ट्रेन जिससे हम कुन्नूर से ऊटी वापस आए हैं। और ये है यहाँ का छोटा सा रेलवे स्टेशन, जो कि काफ़ी साफ़ सुथरा है। और अब हम जाएंगे अपने होटल की तरफ। तो होटल में जाने के बाद कुछ देर रेस्ट करने के बाद हम आए हैं यहाँ पर रात को डिनर करने के लिए। ये हमारे होटल से जस्ट कुछ 1 किलोमीटर के, सॉरी 1 से 2 किलोमीटर के आसपास ही था। और ये काफ़ी अच्छा रेस्टोरेंट था, और इसका नाम है आई थिंक क्वालिटी रेस्टोरेंट। तो आप एक बार जाएं तो इसमें ज़रूर ट्राई कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा रेस्टोरेंट।